الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين اللہ کی حمد کے چار مصرے اس کے بعد بلا تاخیر پروگرام کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوگا کہ سحر ہوتے ہی شاخوں پر عبادت جاگ جاتی ہے سحر ہوتے ہی شاخوں پر عبادت جاگ جاتی ہے سحر ہوتے ہی شاخوں پر عبادت جاگ جاتی ہے پرندوں کے لبوں پر بھی تلاوت جاگ جاتی ہے اور مقرر وقت کچھ بھی نہیں اس کی نوازش کا اسے جب بھی پکارو اس کی رحمت جاگ جاتی ہے بیداری کے ساتھ بیٹھیں ابھی پروگرام کا آغاز ہے بیدار ہو کر کے بیٹھیں کوئی بھی جملہ آپ کو سمجھ میں آئے تو آپ نے سبحان اللہ کہنا کیا کہنا ہے پیچھے والے بھی بولیں کیا کہنا ہے سبحان اللہ دوبارہ پڑھنے لگا ہوں بیداری کا ثبوت دیں کہ سحر ہوتے ہی شاخوں پر عبادت جاگ جاتی ہے سحر ہوتے ہی شاخوں پر عبادت جاگ جاتی ہے پرندوں کے لبوں پر بھی تلاوت جاگ جاتی ہے اور مقرر وقت کچھ بھی نہیں اس کی نوازش کا اسے جب بھی پکارو اس کی رحمت جاگ جاتی ہے حضرات چار مصرے کہ ہر صبح وفات کی شاموں کے لیے ہے ہر صبح وفات کی شاموں کے لیے ہے ارے دنیا دل نادار کے کاموں کے لیے ہے آقا تیرے دشمن کا ٹھکانہ ہے جہنم آقا تیرے دشمن کا ٹھکانہ ہے جہنم ارے جنت محمد کے غلاموں کے لیے ہے عمر بھر کی ریاضت کا لہو لگتا ہے عمر بھر کی ریاضت کا لہو لگتا ہے اتنا آسان نہیں کار یہ قرآن ہونا کتابوں میں جو افضل ہے اسے قرآن کہتے ہیں کتابوں میں جو افضل ہے اسے قرآن کہتے ہیں جس نے اتارا ہے اسے رحمان کہتے ہیں سجا لے اپنے سینے میں سجا لے اپنے سینے میں اس کے 23 پاروں کو زمانہ بھر میں اسے حافظ قرآن کہتے ہیں شیخ صاحب کی کتاب سے قبل ہاتھوں کو بلند کر کے جواب دیں نعرہ تکبیر یہ پیچھے والے جو پیچھے ہیں یہ بھی اپنے ہاتھوں کو بلند کریں نعرہ تکبیر شان مصطفیٰ عظمت مصطفیٰ شان صحابہ شان صحابہ داددار ختم نبوت داددار ختم نبوت کتاب فرما رہے تھے فضیلت الشیخ حضرت مولانا اقبال راشد صاحب حافظہ اللہ تعالی قاری صاحب کی کتاب سے قبل آپ کو بیدار کرنے کے لیے میں پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں ایک گردان پڑھنا چاہتا ہوں اور جہاں بھی پڑھی ہے جس جگہ بھی پڑھی ہے لوگوں نے بڑی داد دی ہے بڑی محبت کی ہے آج آپ کا اندازہ کرتا ہوں کہ آپ کو پاک پیغمبر علیہ السلام کے ساتھ کتنا پیار ہے کتنی محبت ہے کتنی عقیدت ہے میں کہا کرتا ہوں میرا نبی جس صدی میں آیا وہ صدی بھی اعلیٰ صدی کے جس سال میں آیا وہ سال بھی اعلیٰ سال کے جس مہینے
में आया तो महीना भी आला, महीने के दिस अशरे में आया वो अशरा भी आला, अशरे के दिस हफ्ते में आया वो हफ्ता भी आला, हफ्ते के दिस घंटे में आया वो घंटा भी आला, घंटे के दिस मिनट में आया वो मिनट भी आला, मिनट के दिस सेकंड में आया वो सेकंड भी आला, सेकंड के दिस घड़ी में आया वो घड़ी भी आला। मेरे नबी का हुसन आला, मेरे नबी का जमाल आला, मेरे नबी का करीना आला, मेरे नबी का कमाल आला, मेरे नबी का सीना आला, मेरे नबी का पसीना आला, मेरे नबी की जुल्फे आला, मेरे नबी का अबू बकर आला, मेरे नबी का उमर आला, मेरे नबी का उस्मान आला, मेरे नबी का अली आला, मेरे नबी का तलहा आला, मेरे नबी का साद आला, मेरे नबी का साइद आला, मेरे नबी का हसन आला, मेरे नबी का हुसैन आला, मेरे नबी का अमीर मुआविया आला, मेरे नबी का बिलाल आला, मेरे नबी की अजवाज आला, मेरे नबी की आयशा आला, मेरे नबी की फातिमा आला, मेरे नबी के नवासे आला, मेरे नबी की अजवाज आला, मेरे नबी की बनात आला, मेरे नबी के सहाबा आला, मेरे नबी का उठना आला, मेरे नबी का बैठना आला, मेरे नबी का मक्का आला, मेरे नबी का मदीना आला, मेरे नबी का अरश पे जाना आला, मेरे नबी का फर्श पे आना आला। सुभान अल्लाह की आवाज देना हाथों को बुलंद करके कि अब कोई अहमद बन के, अब कोई अहमद बन के अरश पे जा कोई नहीं सकता, मोहम्मद बन के फर्श पे आ कोई नहीं सकता। इन अल्फाज के साथ किताब के लिए दावा देता हूँ खतीबे पाकिस्तान बुलबुले कुरान कारिये कुरान वाइज़ कुशलान आपके दिलों की धड़कन हजरत मौलाना कारी बिन्यामीन आबद साहिब हाफिज़हुल्लाह ताला कारी साहब की किताब से कबल अपने हाथों को बुलंद करके बेदारी का सबूत दे नारा तकबीर शाने मुस्तफा अस्मते मुस्तफा शाने सहाबा शाने खिताब फरमा रहे थे खतीबे पाकिस्तान बुलबुले कुरान वाइज़ खुशलहान हजरत मौलाना कारी बिन अबीन आबिद साहिब। हजरात ग्रामी कदर, मैं चूंकि अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत हूँ, अहले सुन्नत से मैं अल्हम्दुलिल्लाह अहले हदीस हूँ। मेरे मसलक पर एतराज उठाए जाते हैं कि जो अहले हदीस है ये पाक पैगम्बर सलातम की शान बयान नहीं करते, ये पाक पैगम्बर सलातम को नाऊज़ बिल्ला अपने जैसा मानते हैं, ये नाऊज़ बिल्ला नबी पाक सलातो सलाम को अपने बड़े भाई जैसा मानते हैं। आओ एक तालिबे इल्म होने के नाते जामिया तालीम अल इस्लाम मामू कांदन का एक अदना सा फर्जंद होने के नाते इस एतराज का जवाब दे रहा हूँ। और इंशाल्लाह जब तक मुंह में जुबान रहेगी जिस्म में जान रहेगी देता रहूंगा। मैं कहता हूँ कि कौन है अबू जहल की नस्ल जो नबी को अपने जैसा माने, वो नबी मेरे और तेरे जैसा बोल करके बताएं, वो नबी मेरे और तेरे जैसा, सारे बोल करके बताएं, वो नबी मेरे और तेरे जैसा। इम्पॉसिबल नामुमकिन ये हो ही नहीं सकता कि वो नबी मेरे और तेरे जैसा हो। क्यों? क्योंकि तू बशर वो सैयदुल बशर, तू बशर वो अहसनुल बशर, तू बशर वो अतियबुल बशर, तू बशर वो अनवरुल बशर, तू गुनहगार वो अंबिया का ताजदार, तू आम इंसान वो खैरुल अनाम, तू कल नाम वो खैरुल अनाम, तू आम इंसान वो शाहिद ओ जहान, तू और मैं पैदा हो घर से बदबू आए, मेरा नबी पैदा हो घर से खुशबू आए, तू और मैं चले घर तो गुबार उठे, मेरा नबी चले हदायत के चश्मे फूटे, तू और मैं उंगली का इशारा करें, लोग कहते मौलाना खबरदार अगर दोबारा इशारा किया हाथ काट देंगे उंगली काट देंगे, मेरा नबी उंगली का इशारा करे चांद दो टुकड़े होकर मेरे नबी के कदमों में आ जाए, तू और मैं बर्तन को मुंह लगाए, लोग कहते मौलाना गंदा हो गया, मेरा नबी कड़वे कुएं को मुंह लगाए कड़वा कुआं मीठा हो जाए, मेरा नबी उंगली का इशारा करे चांद दो टुकड़े होकर मेरे नबी के कदमों में आ जाए। अकीदा सुन के जा, सारी कायनात की इज्जत एक तरफ, सारी दुनिया की रिफत एक तरफ, ना मेरे नबी की जात का कोई मुकाबला कर सकता है, ना मेरे नबी की बात का कोई मुकाबला कर सकता है। माशाल्लाह आपने अभी तक जो भी
किताब सुना वो पाक पैगंबर अलैहि सलातो वसलाम की शान में सुना। कॉन्फ्रेंस का उनवान है शान मुस्तफा व अहले बैत इजाज रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाईन। शान मुस्तफा तो आपने सुनी है और मैं इंशाल्लाह शेख साहब की किताब से कबल चंद जुमले शान हुसैन शान सैयदना अली मुर्तजा रजी अल्लाह तआला सब कहें रजी अल्लाह तआला अहले बैत को मानते हो ना, सभी हाथों को बुलंद करके बताएं। सैयदना अली को भी मानते हो ना, ये मेरे मसलक पर एक ये भी एतराज़ है कि ये शान अली नहीं बयान करते, तो आओ मैं कहा करता हूँ कि अली नु अबू तुरा बांधे, अली नु अबू तुरा बांधे, अली नु ला जवाब बांधे, अली दे नाल हुब रखदा, ईमान वाले सवाब बांधे, अली मायार चुर रखदा, अली शेर खुदा दाए, अली दी अदा अंदर नबी दी अदा भी है, अली दस्तार बलियां दी, अली किरदार नबियां दा, अली वहदत दे गुलशन दा, गुलाब आखा ते ठीक होसी, अली सारे प्यार आखां तक ठीक हो सी, अली दुश्मन दे गोड़े नू दे सकदा है नगाम आगो, कदे दोजक नहीं सड़ सकदा, नबी दा हर गुलाम आखो, अली नू छे अली नू छे पीर मन दे ते शिकवे छोड़ी आ रहा दे, कसीदे खोल के पढ़िया कर सदा चौवा दे सारा दे। जेड़ा जेड़ा नबी नू मानदा है हाथ चुक के कहे सुभान अल्लाह, एक दो फिर कहे सुभान अल्लाह। माशाल्लाह प्रोफेसर प्रोफेसर साहब का जरा किताब सुनना चाहते ने वह भी कहन सुभान अल्लाह, जरा शेरे रावी साहब का सुनना चाहते ने वह भी कहन सुभान अल्लाह। हजरात बिल्कुल इख्तिसार के साथ, जब बच्चा पैदा होता ना माँ अपने बच्चों को कलमा याद करवाती है, क्या याद करवाती है, जिस जिसने पढ़ा है वो सारे पढ़े ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, सारे पढ़ें ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह के हरूफ भी बारह, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के हरूफ भी बारह, ला इलाहा इल्लल्लाह में भी नुक्ता कोई नहीं, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह में भी नुक्ता कोई नहीं। अगर एडवांस सुभान अल्लाह को तो एक नुक्ता मैं थोनू दसा, सारे को सुभान अल्लाह। चुप चुप बंदा बोर लगता है, हसदा रवे कुछ होर लगता है, पाऊ ज्यादा मिलन गया नेकियां सुभान अल्लाह ते केड़ा जोर लगता है, होना कुछ सुभान अल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह के हरूफ भी बारह, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के हरूफ भी बारह, ला इलाहा इल्लल्लाह में भी नुक्ता कोई नहीं, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह में भी नुक्ता कोई नहीं। गोया अल्लाह फरमाते होंगे महबूब बेनुक्ता मैं भी हूँ, बेनुक्ता तू भी है, नुक्ता मुझ में भी कोई नहीं, नुक्ता तुझ में भी कोई नहीं, मैं बनाने में बेमिसाल हूँ, तू बनने में बेमिसाल है, मैं भी बेऐब हूँ, तू भी बेऐब है, मैं सजाने में बेमिसाल हूँ, तू सजने में बेमिसाल है, मैं बनाने में बेमिसाल हूँ, तू बनने में बेमिसाल है, मैं अता बेमिसाल हूँ, तू तलब बेमिसाल है, मैं पढ़ाने में बेमिसाल हूँ, तू पढ़ने में बेमिसाल है, मैं राफे बेमिसाल हूँ, तू रिफात बेमिसाल है, मैं सहने बेमिसाल हूँ, तू सनात बेमिसाल है, मुझ पे अलूहियत खत्म है, तुझ पे रिसालत खत्म है, मुझ पे रबूबियत खत्म है, तुझ पे नबूवत खत्म है, मैं खुदाई के तक पर हूँ, तू मुस्तफाई के तक पर है, मैं खुदाई के तक पर हूँ, तू मुस्तफाई के तक पर है, मैं खुदा पर हक हूँ, तू मुस्तफा पर हक है, मेरे बाद खुदा कोई नहीं, तेरे बाद मोहम्मद है मुस्तफा कोई नहीं, खुदा दे कामल ख्याल वर्गा किसे दा कामल ख्याल कोई नहीं, खुदा दे कामल ख्याल वर्गा किसे दा कामल ख्याल कोई नहीं, मेरे मोहम्मद वद के सोहना किसे दा हुस्न जमाल कोई नहीं। मैं जाके पूछया महली मां कुछ सोहना मदनी तो देर होवे, जवाब मिले असीम कमला किस जने ए लाल कोई नहीं। किताब फरमा रहे थे शेरे रावी फखरे रावी हजरत मौलाना मौलाना
कारी इनाम उल्ला उस्मानी साहिब के हुसैन जन्नत दा बादशाह है, हुसैन जन्नत दा बादशाह है, हुसैन आले रसूल लिख ले, हुसैन जन्नत दा बादशाह है, हुसैन आले रसूल लिख ले, दिल दी तख्ती दे तख्त उते हुसैन दा कोई उसूल लिख ले, हुसैन ज़ैनब दी अख दा तारा, हुसैन भाई हसन दा प्यारा, हुसैन हैदर दे दिल दा टुकड़ा, हुसैन हैदर दे दिल दा टुकड़ा, हुसैन जहरा दा फूल लिख ले, जमीन बदले जमाना बदले, साकी बदले मेखाना बदले, मगर ना बदले हुसैन हक तो, जमीन बदले जमाना बदले, जमीन बदले जमाना बदले, साकी बदले मेखाना बदले, मगर ना बदले हुसैन हक तो, वफा दा पढ़ के उसूल लिख ले, हुसैन आमिल हुसैन कामल, हुसैन कारी करबला दा, हुसैन लई तू नमाज अंदर, नबी दे सजदे नु तूल लिख ले, आगे शिंदी दा रोला छड़ दे, नबी दा सारा घराना पाके, शाने सहाबा, शाने सहाबा, ताजदार खत्मे नबुवत, ताजदार खत्मे नबुवत। उजाले में अंधेरे का गुजारा हो नहीं सकता, उजाले में अंधेरे का गुजारा हो नहीं सकता, नबी का नाम लेवा बेसहारा हो नहीं सकता। ये फरमाने खुदाबंदी है लोगो, गौर से सुन लो, ये फरमाने खुदाबंदी है लोगो, गौर से सुन लो, नहीं जो मोहम्मद का वो हमारा हो नहीं सकता, जो कायल नहीं सिद्दीक का उमर उस्मान हैदर का, जो कायल नहीं सिद्दीक का उमर हैदर उस्मान का, यकीनन वो मोहम्मद का भी प्यारा हो नहीं सकता, उजाड़े जो बाग को वो माली हो नहीं सकता, उजाड़े